बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। मेरे चैनल में तमाम व्यूअर्स को दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। तो रहील साहब के गोट फार्म पर आए हैं तैयब भाई के साथ, और यहाँ की कुछ स्पेशल ब्रीड्स हैं, उनके मतलब उनका इंट्रोडक्शन और व्यूज़ दिखाएंगे बकरियों के। इनको दिखाया जाए तो रहील भाई से गुफ्तगू करते हैं कि रहील भाई हमें ये बताएं कि ये कितनी एज, क्या एज है इसकी? चौका कितना होता है? 4 दांत हो गया। 4 दांत हो गए। ठीक है जी। 6 दांत हो गया। 6 दांत हो गया जी। तो रहील भाई ये आपके पास कितने साल हो गए तकरीबन इसे? ये 3 साल हो गए हैं। ठीक है जी। राजनपुरी है माशाल्लाह। ये प्योर राजनपुरी है, ये ब्रीडर रखा हुआ है हमने। ठीक है। ये ब्रीडर आपकी जो हमने पहली वीडियो में बच्चे दिखाए हैं इसी ब्रीडर के? इसी ब्रीडर के सारे। ठीक है सर, हमें ये बताएं कि जब ये आप कितने का लेकर आया था, जब बच्चा लेकर आया? ये 25,000 का लेके आया था जी। जब उन दिनों में आपको 25,000 का लेके आया था, तब तो माशाल्लाह आपने ब्रीडर रखा हुआ है। अगर आप इसे सेल करना चाहते हैं तो अच्छे पैसे में सेल भी हो जाए इंशाल्लाह। ईद पे भी निकाल देना, पिछली ईद पे नहीं निकाला, उससे पिछली ईद पे भी इस ईद पे आप तैयार करेंगे अभी? हाँ, अभी तो आप वैसे ही जो खुराक डाल रहे हैं नॉर्मल जी वही है, तो इंशाल्लाह अभी इसे तैयार भी करेंगे। इसकी हाइट लेंथ भी अच्छी बन जाएगी। हाँ बिल्कुल। ठीक है जी। तो ये दूसरा ब्रीडर भी बकरा हमारे पास आपके पास है, ये भी अंडर लगे? ठीक है। नहीं, ये खसी करवा दिया था। ठीक, खसी करवा दिया। ये फिर ज़्यादा खूबसूरत था ना जी जी। तो ये फिर रखा हुआ हमने, तो खसी करवा दिया। ये भी माशाल्लाह ज़बरदस्त है, इसको खसी आपने करवा दी है। हाँ, एक ब्रीडर और है हमारे पास। ये भी 6 दांत हो गया। एक ब्रीडर और रखा हुआ है, मैं दिखाता हूँ। रोक रही वीडियो के पास चल रही है। ये ब्रीडर रखा हुआ है। तो जी जनाब, ये आपके पास ब्रीडर है अमृतसरी का बीटल का क्रॉस है माशाल्लाह। तो ये कितने दांत हो गए? ये अभी इसने ये दांत गिरा रहा है। अभी दांत गिरा रहा है जी। ठीक है जी। ये देखें, ये अभी दांत गिरा रहा है। तो इसका वेट माशाल्लाह बहुत है। तो ये आपके घर का है बच्चा? जी जी। माशाल्लाह इसका सीना चेक करें, डबल हड्डी में झालर भी माशाल्लाह ठीक है। झालर तो ये भी आपने ब्रीडर के तौर पे इसे इस्तेमाल कर रहे हैं? ब्रीडर के तौर पे, लेकिन इसी पे इसको भी निकाल देना जी। इससे आप ब्रीड भी ले रहे हैं, जितने आसपास के गांव में वो भी आपके पास आते हैं, ब्रीडिंग भी करवाते हैं? जी जी बिल्कुल। तो आपकी मर्जी है कि इनको भी जो है अभी काफी बकरियां गबन हो गई हैं ना इससे, तो इनको भी जो है ना वो कर देना। ठीक है जी। तो ये क्या है जी? ये 2 भाई हैं हमारे पास अबलग के। ठीक है, ये आपके घर के हैं? ये भी बच्चे घर के हैं। दूसरा इसका भाई किधर है? तो माशाल्लाह इसके दांत भी दिखाते हैं आपको। ये भी 2 दांत हो गया माशाल्लाह, हाइट लेंथ में भी ठीक है अभी। और ये जो है कि अच्छी खराब ये डालेंगे तो ज़बरदस्त ये भी बन जाएगा। ये भी इनके घर का है जो इसका ये भाई है। ये दोनों भाई। ठीक है जी। ये ब्लैक है, ये तैयारी पे अभी इंशाल्लाह ईद पे तैयार हो जाएंगे। तो ये भी 2, इसने 1 दांत गिरा दिया है तो ठीक है। हाँ। तो ये है कि इंशाल्लाह ये 2 दांत अब लग गए हैं। तो आप इनकी माँ किधर है? आपके पास मौजूद है इनकी माँ? नहीं, माँ फरोख्त कर दी। माँ को इसको आपने फरोख्त कर दिया। ठीक है। ये आपके पास माशाल्लाह नागरा भी है? नागरा, हाँ। ये कुछ ऐसा ठीक नहीं है, लेकिन ये भी सेल कर देना। इसको भी इंशाल्लाह आप सेटलमेंट करेंगे, तैयारी लगाएंगे तो ज़बरदस्त बन जाएगा। ये सर्दियों में थोड़ा सा इसको प्रॉब्लम आई है, बेचारे को थोड़ा ठीक नहीं रहा, तो लेकिन है प्योर नागरा ये भी। अच्छा रहील भाई, सेल और परचेज जो है वो ऑनलाइन करते हैं आप या वैसे? ऑनलाइन भी है, लेकिन अभी तो ईद के करीब ही जाके थोड़ा रेट बताएंगे। ठीक है इंशाल्लाह। रमजान के बाद ना जब जानवर तैयार होंगे या कोई कमेंट्स करेगा तो फिर उसको बता देंगे, कोई नो प्रॉब्लम। यानी ईद के बाद आप सेल करेंगे? ठीक है इंशाल्लाह। हम नंबर भी आपका लगाएंगे, कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी हो बंदा रहील भाई से ले सकता है। ठीक है। तो और भी जानवर इनके पास है। अमृतसरी में क्या है जी? ये देखें, ये माशाल्लाह बड़ा प्यारा निकोड़ा जी इसका। तो जिस तरह बताया कि रहील भाई के पास हर नस्ल इन्होंने रखी हुई है, हर ब्रीड के ऊपर ये काम कर रहे हैं। जिसके पास ये माशाल्लाह अमृतसरी के 2 बच्चे हैं। तो ये 2 दांत, ये भी 2 दांत, ये भी 2 दांत, तो ये भी 2 दांत हो गया। दोनों भाई हैं एक दिन। ठीक है जी। दोनों भाई हैं, एक माँ के ही बच्चे हैं। इन्होंने इनकी माँ सेल कर दी। इंशाल्लाह ये भी इनकी वीडियो भी आपको ईद के नज़दीक मिलेगी। ये अच्छी इनकी तैयारी लगा के फैटिंग का इनके ऊपर वन टाइम को खिला के फिर आपको ईद पे सेल भी करेंगे इंशाल्लाह। हम वीडियो भी डालेंगे। और इनके पास काफ़ी जानवर हैं, उनके ऊपर भी हम दिखाते हैं आपको। ये हमारे पास जो भाई ईद पे लेना चाहते हैं जी वो अपना कमेंट्स कर दे, उनको इंशाल्लाह हम रेट बता देंगे, फुल एंड फाइनल इंशाल्लाह मुनासिब रेट करेंगे। ठीक है जी। ये क्रॉस मक्खी चीनी है, ये 4 दांत हो गई। ये क्रॉस मक्खी चीनी है। क्रॉस की मक्खी चीनी? हाँ जी, इसके बच्चे थे तो गाया हुए हैं। ठीक है जी। तो ये दोबारा क्रॉस होगी कि नहीं? अभी इंशाल्लाह ये भी क्रॉस हो जाएगी। तो और भी इनके पास ये बड़ा प्यारा व्यू होता है यार, जितनी वीडियो बनाई है ना बनते गई, लेकिन ना व्यू आपको जितने भी मेल हैं फैटिंग के लिए, ब्रीडिंग के लिए जो इनका शौक है वो भी आपको दिखाया है। इनका सेल और परचेजिंग का काम भी है इंशाल्लाह। इनका नंबर भी हम एंड पे स्क्रीन पे लगा देंगे। जो भाई रहील भाई से रब्ता करना चाहता है तो वो कर सकते हैं। इनके पास माशाल्लाह ये भी गब्बन है, गब्बन फीमेल है। ठीक है। ये भी आपको दिखा देते हैं इनके दांत भी।
ठीक है, ये छिग्गी हो गई है और ये भी गब्बन है। ऐसे भी नहीं सूंघी। ठीक है जी, तो ये माशाल्लाह तैयार है। ये भी सालकोटी और अमृतसरी का क्रॉस है। ठीक है, ये शेड देखें, ये आ रही है देखिए। तो ये दांत उससे फुल हो गई है। तो माशाल्लाह देखें कि ये डिलीवरी के करीब है माशाल्लाह। जिसका लगता है पेट से इस तरह लगता है जिस तरह 2 बच्चे देगी माशाल्लाह। दूध की कैपेसिटी की बात करें तो 3 kg के आसपास ये दूध इंशाल्लाह देगी। ठीक है जी, तो ये भी डेरा गाजी खान जनूबी पंजाब की है जी। तो दांतों से फुल है माशाल्लाह। ये भी से टोटू की है जी। कितने माह गब्बन है जी? ये 4 माह गब्बन है। 1 माह लेती है अभी बच्चे डिलीवर करने में। तो माशाल्लाह आपको रहील भाई का शौक सामने सारा दिखाया है। तो रहील भाई ये सेल करना चाहेंगे जानवर, इनके पास हैं, ब्रीडिंग के ब्रीडर भी हैं। और अगर कोई ब्रीडर के तौर पे भी अभी इनको ख़रीदना चाहता है तो वो रहील भाई से रब्ता कर सकता है। तो नहीं तो इनका जो पर्पज़ असल में वो फैटिंग करके जितने भी इनके बकरे हैं तो उनको ईद पे सेल करेंगे। और इनके पास जो बच्चे इनका घर के ब्रीड हैं, इनके घर के रिजल्ट है ब्रीडर के, वो भी आपको दिखाते हैं। 2 दांत है। ठीक है जी, ये भी इंशाल्लाह तैयार हो जाएगा। या इस ईद पे अगर सेल करना चाहेंगे इस ईद पे ही सेल कर देंगे तो अगली ईद के लिए इनको तैयार कर लेंगे। ठीक है जी, हमने आपको दिखाया। तो इनके पास एक भेड़ ने शीप ने बच्चे डिलीवर किए हैं कल रात को, तो वो भी आपको दिखाते हैं। इनके पास जो है कि कजलू का जोड़ा भी मौजूद है। ठीक है जी, ये फीमेल है कि दोनों मेल है? मेल जी, ये तो फीमेल है। ठीक है, तो और ये मेल है जी। ठीक है जी, मेल और फीमेल बच्चे इनके पास हैं और ये इनकी माँ है। ठीक है जी, आपको दिखा देते हैं। ये पहला सुबह है जी? जी पहला सुबह। ठीक है जी, अभी इसने 2 दांत जो ना कि हुई है। अभी इसने 1 दांत गिरा दिया है और 1 दांत पूरा हो गया है। तो माशाल्लाह आप सेटअप देखें रहील भाई का किस तरह का सेटअप है। अगर कोई बंदा शो करना चाहता है तो इस तरह का फार्म बना सकता है। खुरली पे बात करते हैं, इनके पास देखेंगे सिम्पल खुरली है, पक्की खुरली है। ठीक है, ये गुलाई में है। गुलाई में अक्सर मैं कहता हूँ कि आप खुरली अगर आपने लकड़ी की, लोहे की, जिस तरह की बनानी हो गुलाई में बनाई हो। सिमटेड भी हो तो वो भी गुलाई में हो, ताकि जो गंद वगैरह वो इधर जो ना कि कोनों में वो नहीं जो ना कि फंसेगा। तो उसकी वजह ये होती है कि अगर फंसता है तो फिर प्रॉब्लम आती है। ठीक है जी, उसमें कीड़े वगैरह भी पड़ जाते हैं। ये माशाल्लाह इनका सेटअप है रहील भाई का। जो इनका फार्म का नाम है वो पन्नू गोट फार्म है। ठीक है जी, तो इनका माशाल्लाह और भी रकबा भी है और फार्मिंग भी करते हैं, डेयरी फार्मिंग भी कर रहे हैं। तो इन्होंने ये शौक के लिए रखा है और सेल परचेज़ भी साथ करते हैं। अगर कोई बंदा इस तरह का सेटअप बनाना चाहता है तो ये माशाल्लाह ज़बरदस्त है। यहाँ पे तकरीबन आप कह लें कि 100 बकरी का ये सेटअप है, अंदर भी और बाहर भी। ठीक है जी, तो माशाल्लाह ज़बरदस्त है। हमने आपको पहली वीडियो में भी इनका टोटली जितना भी फार्म है वो भी दिखाया है और दूसरी वीडियो में एक एक करके जानवर भी दिखाए हैं। तो दोस्तों अगर कोई बंदा करना चाहता है तो वो इस तरह कर सकते हैं। ठीक है, ये माशाल्लाह उन्होंने देखें एक सेटअप बनाया जो बच्चों के लिए, पार्टीशन भी की है इसमें बच्चों की। ठीक है, ये इन्होंने पाइप लगाया है। तो इनका जो अंदर वाला शेड है वो भी आपको दिखाते हैं। रहील भाई ने टोटली इन्फॉर्मेशन दी किस तरह इन्होंने गोट फार्मिंग शुरू की, क्या ये डाल रहे हैं अपने जानवरों को फीडिंग के हवाले से इन्होंने बताया। तो माशाल्लाह हम इनका सेटअप दिखा रहे हैं। ये अंदर का शेड है और नीचे से कच्चा जो ना फर्श जिसे बोलते हैं ये चीज़ है। ठीक है, तो ऊपर से ये देख सकते हैं अगर आप शेड बनाना चाहते हैं तो ऊपर से आप ये इन्होंने बांस वगैरह जिसको बम्बू बोलते हैं ये भी कच्चा शेड बनाया। इसके ऊपर कहानी की सिरकी है, उसके ऊपर इन्होंने शापर डाल के मट्टी से जो ना कि इन्होंने डाली हुई है। तो ये समझ लें काम पक्का हो गया है। तो देखें ये इन्होंने रोशन हवा के लिए ये भी रखा हुआ है। एक ये बारी है तो वो ये भी बारियाँ हैं। ठीक है, ये पुख्ता हैं। सर्दियों में अगर आप चाहते हैं तो इस तरह की गर्मियों में इस तरह इनको ओपन कर दें और सर्दियों में इनके आगे ये कपड़ा वगैरह डाल दें। ठीक है जी, तो दोस्तों जिस तरह हमने टोटली इस फार्म की ये हमारे इलाके का एक जो है कि कामयाब फार्मिंग ये कर रहे हैं, तो इसका हमने टोटली आपको जानवरों के ऊपर भी वीडियो बनाई, हर तरह की इन्फॉर्मेशन दी है। तो कुछ दोस्त होते हैं जिनके जहन में कन्फ्यूज़न होती है कि इनका शेड की कॉस्ट शेड बनाने की कितनी कॉस्ट आई थी, कितने एक्सपेंसिव आए थे। तो रहील भाई साहब ने डिस्कस किया तो उन्होंने बोला है कि तकरीबन आज अगर इस दौर में इस तरह का बनाया जाए तो तकरीबन 4 से 4.5 लाख खर्चा आ जाता है। जिस तरह हमने बताया आपको, इन्होंने जो फ़र्श भी डाला हुआ है वो भी पुख्ता है और ऊपर से भी जो बम्बू बांस डाले हुए हैं, खुरली वगैरह डाल के पार्टीशन करके
ठीक है। तकरीबन 4-4.5 लाख इनका कॉस्ट आ गया इस फार्म बनाने पे, ठीक है। अगर आप अपनी जहन से या अपने तजर्बे से या आप इसमें बेहतरी लाना चाहते हैं तो आप बेहतरी भी ला सकते हैं। आप सोचें कि क्या हम इससे अच्छा फार्म बना सकते हैं तो आप बना सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं, आपकी जहन में कोई आइडिया है कि आप इससे कम खर्चे में शेड बनाना चाहते हैं, बना सकते हैं, तो आप उस तरह भी बना सकते हैं।